Hi, welcome back. So now this is the second period and which subject we are going to do now? We are going to learn about EVS. Yes, this is the EVS class and we are going to learn about different colors and shapes. So we have been doing this topic since we have returned from our vacations. Jab se after vacations when we started our classes, we have been doing different colors and shapes. So now can anyone tell me which all colors and shapes we have completed? Yes, who will tell me which all colors and shapes we have completed? We have completed purple color, orange color. Yes, two colors are good, purple, orange. And which color we have done? Brown, good. So these are the three colors we have completed. Now can anyone tell me the shapes? Diamond shape, good. Star shape, yes. And semicircle, good. So we have completed three colors and three shapes. So are these three shapes now easy for you to identify? आप जब भी इन शेप से रिलेटेड कोई ऑब्जेक्ट देखते हो तो आप आइडेंटिफाई कर पाते हो विच शेप आर दीज गुड एंड इफ यू सी डिफरेंट कलर्स द आउट ऑफ द थ्री कलर्स विच वी हैव डन सो कैन एनीवन टेल मी हाउ वी मेक ऑरेंज कलर हाउ वी कैन मेक ऑरेंज कलर विच टू कलर्स आर मिक्स टुगेदर रेड एंड येलो वेरी गुड सो आफ्टर मिक्सिंग रेड एंड येलो we get orange color. So now can anyone tell me how we get brown color? Which two colors are mixed together to make brown color? Green and red. Wow. So you all are understanding the things. Then purple color. How we get purple color? Can anyone tell me that? How we get purple color? Mixing blue with red. So we mix blue color and red color to get purple color. Okay. Now moving towards our today's topic. Today we are going to learn about white color. Which color we are going to learn about? White color. And which shape? Oval shape. Which shape we are going to learn? Oval shape and white color. So can you tell me anything which is white in color, always white in color? हाँ मैम ने बोर्ड पे लगाए I have done two things I have. One is snowman. तो snowman कब बनाते हैं गर्मी में snowman बन जाता है rainy season में जब बारिश आती है No. So when we make a snowman? We make snowman in winters. Yes, near Christmas time. जब December या January में December में जब Christmas होता है या January में when there is heavy snowfall in some areas तो वहाँ पे हम स्नो को यूज करके what we make a snowman. Okay. So snowman is white. Why? ये snowman जो है ये white क्यों है हमने इसको color किया No. Then why it is white? Because the snow which we use हमने जो स्नो यूज करा That is white, isn't it? Snowman को बनाने के लिए जो हमने स्नो यूज करी स्नो क्या है जैसे रेनफॉल होती है ऐसी स्काई से स्नो फॉल होती है जो बहुत ठंड होती है तो जो वाटर होता है वो स्नो में कन्वर्ट हो जाता है और स्नो फॉल होता है तो वो स्नो को यूज करके हम उसका स्नोमैन बनाते हैं दैट इज वाइट इन कलर क्लियर देन वॉट इज दिस कॉटन So what are the uses of cotton? There are different uses of cotton. सबसे पहले चोट लग जाती है तो हमें कॉटन पे मेडिसिन लगा के या डिटॉल से पहले हम क्लीन करते हैं वी यूज कॉटन देन वेन वी अप्लाई मेडिसिन वी यूज कॉटन देन समटाइम्स वी यूज दिस टू वाइप आवर फेस देन देर आर डिफरेंट अदर यूजेस इन पेंटिंग ऑल्सो वी यूज कॉटन सो कॉटन इज वाइट इन कलर एनीथिंग एल्स दैट इज वाइट इन कलर Yes, anything else? It is something related to our today's shape also. Egg. आपने egg देखा है? Egg किस shape का होता है? Oval shape का होता है ना egg हमारा?
एंड व्हाट इज द कलर ऑफ एग आउटर शेल आई एम टॉकिंग अबाउट, जो बाहर की शेल का कवर होता है जिसको हम ब्रेक करते हैं, व्हाट इज द कलर ऑफ दैट शेल? व्हाइट, यस इट इज व्हाइट. ओके नाउ इफ यू आर हैविंग योर बुक्स एंड नोटबुक्स ओपन देम एंड सी, अगर उसके ऊपर जो भी लिखा है वो नहीं होगा तो व्हाट इज द कलर? फॉर एग्जाम्पल इफ आई शो यू दिस पेज, आपकी ये बुक का पेज है, इस पे से हम ये सारी जो चीज़ें प्रिंट हो रही हैं ये हटा दें तो आपका पेज कैसे दिखेगा? समथिंग लाइक दिस, अ स्मॉल नोट पैड आई हैव, तो इस तरह से वाइट होता है वो भी. सो द पेजेस विच वी राइट दे आर वाइट इन कलर, क्लियर? सो व्हाट विच कलर इज दिस? नाउ आइडेंटिफाई दिस कलर, दिस इज white color. So it's easy to for you to identify white color now. Any other object that is white in color? Tell me any other object. One is bear. अब आप बोलोगे मैम bear तो आपने brown color का भी बताया था. Yes. But today I'm the bear which I'm talking about. आज हम जिस bear की बात कर रहे हैं that is polar bear. And this polar bear is found in स्नोई रीजन, जहाँ पे बहुत सारी स्नो होती है वहाँ पे ये बेयर मिलता है एंड इट इज वाइट इन कलर. सी हियर, आप देख रहे हैं ये पिक्चर. ओके ऑल ऑफ यू ओपन योर बुक ऑन पेज नंबर 111. आई जस्ट राइट दैट ऑल्सो हियर. सो ओपन योर बुक ऑन पेज नंबर 111. So you will see a polar bear there. See, I'll show you. This is a polar bear. Can you see this bear here? This is polar bear. और ये कहाँ होता है? Icy regions में, जहाँ पे बहुत snow होती है, ये bear हमेशा हमें वहाँ मिलता है. And it is called polar bear. Now, moving towards our today's shape. Which shape we are going to learn about? Oval. ओवल शेप क्या होता है? देयर इज अ डिफरेंस बिटवीन ओवल एंड सर्कल. नाउ लुक हियर, दिस इज सर्कल. सर्कल शेप ये होती है, लेकिन जो ओवल होती है वो थोड़ा सा इस तरह से लॉन्ग होती है, ऐसे. सो दिस इज ओवल. देयर इज अ डिफरेंस बिटवीन सर्कल एंड ओवल. अंडरस्टूड ऑल द डिफरेंस बिटवीन सर्कल एंड ओवल? So this is oval shape, जो ये इस तरह से थोड़ा सा long होता है. Circle बिल्कुल एक ऐसे simple circle होता है जैसे आपने smiles में देखा होगा, but this is not a circle shape, this is oval shape. और ये थोड़ा सा लंबा खिंचा हुआ होता है. Now different examples of oval shape. Can you see here? What is this? Balloon. So if you see, balloons are oval in shape. जो बलून्स होते हैं जब हम उन्हें फ्लेट करते हैं, हम उसमें हवा भरते हैं तो वो लंबे हो जाते हैं, है ना? सो दे आर ओवल इन शेप. देन कम्स एग. आई जस्ट टोल्ड यू एग इज अ वेरी गुड एग्जांपल ऑफ ओवल शेप. आप मार्केट में कभी भी एग देखोगे वो ओवल शेप का होता है, वाइट कलर एज वेल एज ओवल शेप. सो दिस इज ऑल्सो लाइक एन एग. यू कैन सी हियर आई हैव कट दिस पेपर इन द शेप ऑफ एन एग, क्लियर? देयर कम्स वाटरमेलन. बेटा वाटरमेलन कम्स इन डिफरेंट शेप्स, और ये शेप कैसे वेरी करती है? हाउ दे ग्रो. सो सम वाटरमेलन्स ग्रो इन ओवल शेप, कुछ राउंड भी होते हैं, बट वेन यू गो इन द मार्केट एंड यू सी वाटरमेलन आप उन्हें परचेज करते हैं तो सम व्हाट वी फाइंड देम इन ओवल शेप. सो वाटरमेलन इज ऑल्सो वन ऑफ द एग्जाम्पल्स ऑफ ओवल शेप, क्लियर? नाउ व्हाट इज दिस? We have a shuttlecock here. There is a racket. So which game is this? Badminton. Yes, this is badminton. आप खेलते हो ना शटलकॉक से, आप हिट करते हो, वो फिर दूसरे पर्सन के पास जाता है, वो अपने रैकेट से हिट करता है, जिसको हम बेसिकली रैकेट कहते हैं. That is badminton racket. The full name is badminton racket. Clear? So this is badminton. अब इसका जो ये नेट वाला पोर्शन होता है ना, जिसके ऊपर वो वायर्स लगे होते हैं, That is also an example of oval shape. उसको भी अगर आप ध्यान से देखोगे तो वो oval shape होता है. That is not circle in shape, that is oval in shape. Clear? And sometimes we see mirror. What is a mirror?
Can anyone tell me what is a mirror? Shisha. Now there is a difference between glass and mirror. Glass होता है जिसमें से हम अंदर की चीज, अगर हम यहाँ खड़े हैं तो हम उसके दूसरी साइड की चीजें देख सकते हैं. That is called glass. वो ट्रांसपेरेंट होता है. And mirror is जिसमें हम अपना फेस देखते हैं. जब आप सुबह मॉर्निंग में रेडी होते हो, यू कॉम योर हेयर एंड वट एवर थिंग्स, यू गो इन द वॉशरूम, आप ब्रश करते हो, सो देयर माइट बी अ मिरर देयर जिसमें आप अपना फेस देख पाते हो. सो दैट इज कॉल्ड मिरर, जिसमें हम अपने आप को देख पाते हैं. लेकिन ग्लास वो होता है लाइक विंडो ग्लास. विंडो में हम अंदर खड़े हैं रूम के, सो वी कैन सी वॉट इज गोइंग आउटसाइड द रूम, दैट इज ग्लास. सो वी कैन सी सम मिरर्स, समटाइम्स मिरर्स आर ऑल्सो ओवल इन शेप, सो इट इज एन एग्जाम्पल ऑफ ओवल शेप. वी एज्यूम इट एज एन एग्जाम्पल ऑफ ओवल शेप. इज दैट क्लियर टू ऑल ऑफ यू? सो टूडे आई हैव टोल्ड यू अबाउट वाइट कलर एंड ओवल शेप. सो सम एग्जाम्पल्स ऑफ वाइट कलर इज स्नोमैन, पोलर बेयर, कॉटन, एग. देन वन गुड एग्जाम्पल विच यू कैन सी इन योर क्लास, दिस चॉक. मैम चॉक यूज करते हैं. सो जनरली आई यूज व्हाइट कलर चॉक. और भी कलर्स के आते हैं बट दिस इज व्हाइट कलर चॉक. आप देखो मैम ने बोर्ड पे जो भी लिखा है कौन से कलर के चॉक से लिखा है, दिस इज व्हाइट कलर चॉक. आई एम यूजिंग व्हाइट कलर चॉक. देन आई हैव गिवन एग्जाम्पल ऑफ पेपर. पेपर इज व्हाइट. देर आर कलरफुल पेपर्स बट इफ यू आर टॉकिंग अबाउट आर बुक्स एंड नोटबुक्स, दे आर व्हाइट सो दैट वेन वी राइट ऑन देम इट इज क्लियरली विजिबल. ठीक है. देन कमिंग टुवर्ड्स टुडेज शेप, वी हैव लर्नड अबाउट ओवल शेप. सो व्हिच शेप वी हैव लर्नड अबाउट? ओवल शेप. एंड डिफरेंट एग्जांपल्स ऑफ ओवल शेप, बलून, एग, वाटरमेलन, देन बैडमिंटन रैकेट, देन वी हैव मिरर. एनी अदर एग्जांपल व्हिच यू कैन टेल मी? यस. सो योर टुडेज वर्क इज, फर्स्ट यू हैव टू कंप्लीट द वर्क given on page number 111 and after that try to find out some objects that are oval in shape. Rugby ball is also, जैसे basketball होती है ऐसे एक rugby ball भी आती है. Rugby is a game जिसमें आपको ball को पकड़ के भागना होता है. So that rugby ball, if you want to search ना, rugby ball is also oval in shape. So your today's work is page number 111 of your book. You will find this white color and oval shape work. So first you have to color the objects that are white in color. Clear? The objects that are white in color needs to be colored here. Then there is a activity here in your book itself. So aaj aap ye kaise karenge? Paste cotton in the oval eggs in the nest. Ab ye nest mein dekhiye oval eggs hai. What you have to do? You are going to paste cotton in this. ये cotton होती है. Cotton को आप थोड़ा थोड़ा सा paste करेंगे in eggs के ऊपर. Clear? Please do your work neatly. And when you are doing coloring, जब आप coloring करते हो तो I'll tell you one thing बेटा. For example, if you have to color this shape, अब ये मान लीजिए एक egg है and you have to color this. आप color कैसे करते हो? ऐसे ऐसे ऐसे. नो दिस इज रॉन्ग. यू विल नॉट कलर लाइक दिस. दिस इज रॉन्ग वे ऑफ कलरिंग. सो हाउ यू हैव टू कलर? यू विल कलर इट इन अ सिंगल स्ट्रोक लाइक दिस. एक सिंगल डायरेक्शन में आप अपना कलर को यूज करोगे. लाइक दिस यू विल डू इट इन वन सिंगल डायरेक्शन. इज दैट क्लियर? जब आप इस तरह से सिंगल डायरेक्शन में कलर करते हो तो बहुत ही ब्यूटीफुल कलर होता है आपका. सो यू आर गोइंग टू कलर द ऑब्जेक्ट्स इन दिस सिंगल डायरेक्शन. यू कैन टेक एनी वन, यू कैन चूज एनी डायरेक्शन ऑफ योर चॉइस जिसमें आप कंफर्टेबल हो, बट आपको इस तरह से सिंगल डायरेक्शन में करके अपना कलर करना है. क्लियर ऑल? सो एंजॉय योर वर्क, एंजॉय योर कलरिंग. कलरिंग इज अ वर्क विच इज मोस्ट एंजॉयड बाय द स्टूडेंट्स. So keep enjoying your coloring and try to use different colors when you are coloring many objects together. Okay? Bye everyone. Take care.